अस्सलामुअलैकुम। पानी पीते वक्त या बोलते वक्त नरखरे में यकायक तशन्नुज आ जाता है। खाया पिया ग़िज़ा की नाली की बजाय सांस की नाली में यानी गलत रास्ते से नीचे उतर जाता है। ऐसी तकालीफ में होम्योपैथिक की दवा मफेटस को कतई नहीं भूलना चाहिए। ये बहुत मौसर दवा है।